गाइस वेलकम बैक। तो क्या हाल चाल है मेरे वीरों के। तो गाइस अपने ट्रक में बैठ चुके हैं हम। जा रहे हैं अपने ट्रक को स्टार्ट करके नई जॉब पे, जो हम आज आपको दिखाएंगे कि हम कहाँ जा रहे हैं। हमने ट्रक को घुमा दिया है। तो ये देखो हमने नए टायर डलवाए हैं ट्रक में अपने जॉब के लिए। तो यहाँ से हमें जॉब कलेक्ट करनी पड़ेगी, मिशन मिलेगा हम लोगों को। तो गाइस ये देखो स्टोन भर दिए गए हैं हमारे ट्रक के अंदर, और ये भी हमें लेके जाने हैं लोकेशन पे। कितना सही है, मगर ये ट्रक थोड़ा हैवी है, हमको नहीं समझ आता। गिरना नहीं है भाई, लेके जाना है भाई। जी हाँ गाइस, ये ट्रक जो है हमारा पत्थर से भर चुका है, और यहाँ पे ऊबड़ खाबड़ रास्ता भी है। मुझे लग रहा है ये वाला रूट थोड़ा लंबा होने वाला है हम लोगों के लिए, जहाँ तक मेरे को लगता है। और शायद हमारी गाड़ी का इंडिकेटर जल गया था, और हम अभी आधे रास्ते पहुँचे हैं गाइस, आधे रास्ते। ये भी सही हुआ, गाड़ियों को जाने दिया हम लोगों ने। और धूल देखो कैसे छोड़ रहा है ट्रक। और हमें और कहाँ से जाना है, हमें लेफ़्ट साइड में मुड़ना है। और ये देखो रेलवे क्रॉसिंग आ चुकी है गाइस। ट्रक को हम लेके जा रहे हैं लोकेशन पे, क्योंकि इनको भी पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर नदी देखो कितना साफ पानी चल रहा है। यहाँ पर गाड़ियाँ भी बहुत कम है, ट्रैफिक कम है आज। और सामने से कार आ रही है, पीले कलर की कार है, पीले कलर की है, चली गई। अब रेड कलर की आ गई। कार्स भी देखने में काफ़ी अच्छी लग रही हैं वैसे, सब लाइन में चल रहे हैं। ओवरटेक मारूँ क्या इन लोगों को? भाई ओवरटेक मार रहा हूँ, ओवरटेक। ये साइड नहीं दे रहा भाई बंदा। अरे बाप रे गाइस, हमारा ट्रक डैमेज हो चुका है, गिर चुका है गाइस, और हमारे पत्थर भी फट चुके हैं। एक्सीडेंट हो गया है हमारे ट्रक का बहुत बुरी तरह से। अब हम कुछ नहीं कर सकते, अब इन पत्थरों को उठाया नहीं जा सकता। इन लोगों की वजह से पूरा ही सीन ख़राब हो चुका है। हम लोगों को जाना इधर था, पर हम पहले ही लेफ्ट टर्न ले लिया हम लोगों ने। कोई नहीं, अभी और आगे जाना है क्या? तो हम पहुंच चुके हैं अपनी लोकेशन पे, और इसमें पत्थर भी कुछ ज़्यादा ही बच पाए हैं हम लोगों के। आई थिंक
वाह, 4 पत्थर लेके आया हूँ मैं यहाँ पे। तो हमारा मिशन कंप्लीट हो चुका है गाइस।